respectively. In 2021, he received the PhD degree in Electrical Engineering from the School of Electrical and Electronics Engineering at State Key Laboratory of Advanced Electromagnetic Engineering in Haosong University of Science and Technology, Wuhan, China. Moreover, we are having Mr. Uzair Shafiq on board as our guest speaker. Mr. Uzair is a final year student pursuing his Bachelor of Electrical Engineering at UET Dexla. His work experience includes being a user experience designer intern at Atom Point and being a Google certified UX designer. He is a student representative of FFC and his welfare organization at Azme No Foundation. We are highly thankful to the speaker and the organizer for joining us today. Just a little housekeeping before we get started. It will be a 40-minute session and last 10 to 15 minutes will be for your queries. Make sure anyone having any query during the webinar should type it into the chat box or the WhatsApp groups, and I'll bring those queries up at the end of the webinar. With that, I once again welcome you all, and now I would hand over the screen and mic to Mr. Uzair. Assalamu alaikum, everyone. I hope that everyone is doing good. My name is Uzair, and talking about myself, basically, I am a student who is representing FFC. I have a history with FFC. I have already lived 14 years of life at FFC because my father is an engineer there in the instrument department. And moreover, maybe like in the next 11 years, I will be there. And any of the students from this university having any query or any other help, they can contact me anytime. So basically, this webinar is based upon job opportunity at FFC with professional development. It is not just about FFC, but basically it is about all the fertilizer industry, because every fertilizer industry have the same process, have the same roadmap on which they are followed. So shuru karte hain FFC ke baare mein, ke FFC kya importance hai Pakistan ki economy mein. Jaisa ki aap sabko pata hai ke पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है और उसकी बैकबोन का सारा एनएसआर एग्रीकल्चर पे होता है, और इसी को देखते हुए एफएफसी फॉर्म हुई थी। अगर मैं आपको एफएफसी की स्टोरी बताऊं तो बेसिकली एफएफसी का एक आइडिया एक लेफ्टिनेंट कर्नल के पास आया था, जो बेसिकली डेनमार्क में किसी कॉन्फ्रेंस के लिए गए हुए थे। तो उन्होंने इस आइडिया को प्रपोज किया और एक जर्मन कपल की मदद से कुछ लोन लेके पाकिस्तान में फर्स्ट फर्टिलाइजर प्लांट लगाया, और इसी को देखते देखते फिर बाकी फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज डेवलप हुई। सो फोजी फर्टिलाइजर कंपनी इज द लार्जेस्ट केमिकल फर्टिलाइजर प्रोड्यूसर ऑफ पाकिस्तान विद बिगेस्ट मार्केट शेयर इन द कंट्री। इट्स अराउंड अबाउट 60%, जो मैं आगे फ्लो चार्ट में दिखाऊंगा भी बाकी कंपनीज के कंपैरिजन में। और बेसिकली इनकी काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स अब आ गए हैं मार्केट में, जिनमें से इनका जो ब्रांड है उसको हम सोना के नाम से पहचानते हैं। कि आप किसी भी दुकान जाएंगे या अपने विलेज का विजिट करेंगे तो आपको एक सोना यूरिया की बोरी दिखेगी। तो बेसिकली अगर आप उस प्रोसेस को रीइमेजिन करें तो वो वहाँ तक आने का जो सारा प्रोसेस था वो स्टार्ट होता है एयर से लेके फिर एफएफसी की डेवलपमेंट से लेके उस ज़मीन तक जहाँ वो खाद जाती है, और वहाँ से हम एग्रीकल्चर सिस्टम को आगे प्रोस्यू करते हैं। टॉकिंग अबाउट इट्स हिस्ट्री, तो बेसिकली जिस तरह मैंने बताया कि 1978 में पाकिस्तान ने पहला प्लांट एफएफसी का लगाया था, जो कि गोटमाची में था। अब क्योंकि पाकिस्तान में वो पहला फर्टिलाइजर प्लांट था, तो उसको देखते हुए पाकिस्तान में फर्टिलाइजर की डिमांड और ज़्यादा बढ़ी। फिर एफएफसी ने दूसरा प्लांट लगाया 1993 में। अब इसके लगाने का मकसद ये था कि अब आपको पता होगा जैसे कि एग्रीकल्चर के लिए ज़मीन में नाइट्रोजन होना लाजमी है। तो बेसिकली अगर और जैसे जैसे हम खेती बाड़ी करते रहते ज़मीन से, तो वो नाइट्रोजन की डिफिशेंसी होती रहती है, और उसका नुकसान ये होता है कि हमारे पास जितना भी हम एग्रीकल्चर प्रोडक्ट होगा
वो कमजोर से कमजोर होता जाएगा, और अगर हम उसको मेंटेन ना कर सकें तो एक टाइम आएगा जब हमारी सारी ज़मीनें बेकार हो जाएंगी। इसी चीज़ को देखते हुए फिर हिल्बर्ट प्रोसेस के फॉलो करते हुए FFC अमल में आई, और FFC के बाद जो थर्ड प्लांट पाकिस्तान में लगा था वो सऊदी अरेबिया ने लगाया था मीपोमेथिलो के नाम से, क्योंकि ये एक प्राइवेट प्लांट था, फिर इसको बाद में FFC ने खरीद लिया, जिसको अब FFC MM या FFC मीपोमेथिलो कहते हैं, जहाँ से मैं खुद बिलोंग करता हूँ। ये आपके सामने एक मैप शो हो रहा होगा जिसके अंदर मैं आपको बेसिकली FFC मानी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री जो FFC की है उनके जो जितने भी प्लांट्स हैं उनका बताना चाहूँगा। इनमें जो सबसे पहले जो हमारा प्लांट लगा था वो हमारे पास गोट माची का प्लांट था, जो कि पंजाब और सिंध का तकरीबन बॉर्डर बनता है, और जो उसी का दूसरा प्लांट भी वहीं लगा था गोट माची की साइड पे, और तीसरा प्लांट फिर लगा था मीपोमेथिलो में। अब वजह क्या है इसकी, इन प्लांट्स की इस लाइन में लगने की, वो ये है कि फर्टिलाइजर के लिए जो एक रॉ मटेरियल है वो है हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन हम लोग लेते हैं मीथेन से, तो इसी लाइन पे ही हमारे पास सुई गैस का मुकाम है, और यही वजह बनी है कि एंग्रो और फातिमा और जितनी भी बाकी फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज हैं वो सारी ही इसी लाइन में, कि ये जो दो ब्लू मार्क्स हैं, आई डोंट नो मेरा माउस नेट को क्या हो गया? हेलो, कैन यू हियर मी? जी जी आ रही है, आवाज आ रही है। तो बेसिकली इसी लाइन में हमारे पास बाकी इंडस्ट्रीज लगी हैं फर्टिलाइजर की, और आने वाले वक्त में क्योंकि अब हमारे पास पाकिस्तान से सुई के ज़खायर कम हो रहे हैं, तो होपफुली पाकिस्तान में जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है उनको एक डाउनफॉल देखना पड़े, या तो उनको किसी और मेथड पर शिफ्ट करना पड़ेगा। अभी एक चार्ट है जिससे मैं आपको बताता हूँ कि FFC एक इंडस्ट्री क्यों मैं उसको फेवर देता हूँ। वो इसलिए है कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर FFC करती है, मतलब देखा जाए तो ह्यूमन वेलफेयर से लेके एक वर्क लाइफ एनवायरनमेंट से लेके सेफ्टी रिवॉर्ड्स, उन सारों में FFC ने सबसे पहले स्टार्ट किया, और अभी भी उनके प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। जैसे FFC ने हैदराबाद कॉरिडोर के अंदर अपना विंड फैसिलिटी लगाई, उसके अलावा फ्रेश एंड फ्रीज और मारी पेट्रोलियम, ये सारी की सारी इंडस्ट्रीज FFC की मदद से वजूद में आई हैं, क्योंकि जब एक इंडस्ट्री काम कर रही होती है तो उसी से फिर वो इंडस्ट्री क्या करती है कि वो अपना एक चेन लॉ फॉर्म करती है, कि जैसे उसके जो रॉ मटेरियल्स होते हैं उनको वो चाहती है कि वो खुद प्रोड्यूस करे, और इसी को देखते हुए FFC ने फिर अपना अपना एक सल्फ्यूरिक एसिड का प्लांट भी लगाया था मोरक्को के अंदर। तो बेसिकली इसी से हमारे पास अगर पाकिस्तान में इस तरह की इंडस्ट्रीज मौजूद हैं तो हम इंजीनियर्स के लिए अपॉर्चुनिटीज भी ये इंडस्ट्री प्रोवाइड कर सकती हैं, क्योंकि दे हैव द मनी टू बिल्ड एंड इनोवेट, तो फिर ये आगे जाके हमारे लिए डेवलपमेंट और पाकिस्तान के लिए कारआमद साबित होती हैं। अब FFC का विजन क्या है एज अ इंजीनियरिंग, हमें क्या इसका फ़ायदा है कि हम इसको क्यों सपोर्ट करें? बेसिकली FFC का विजन है, उनका एक एजेंडा है कि वो पाकिस्तान में एक इंटरनेशनल वर्क इन्वायरमेंट लाना चाहते हैं। वो किस तरह के, वो चाहते हैं कि जितने भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, जो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है, उनको फॉलो किया जाए, यहाँ तक के वर्क इन्वायरमेंट में भी और जो लिविंग स्टैंडर्ड्स हैं उनमें भी वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया जाए, ताकि हमारे पास जो डेवलपमेंट हो सोसाइटी की वो सबसे अच्छी हो। इसी को देखते हुए FFC ने हमेशा कोशिश की है कि वो अपनी अपनी बुक लिस्ट के अंदर, अपनी शेल्फ के ऊपर रिवॉर्ड्स लेकर आए, इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज्ड सर्टिफिकेशंस हासिल करे। इसी को देखते हुए FFC ने ISO 9002 की सर्टिफिकेशन 2003 में ली थी, और आज तक FFC वो वाहिद कंपनी है जिसने पाकिस्तान में वो पहली सर्टिफिकेशन ली थी, और UK की तरफ से पहली सेफ वर्किंग एनवायरमेंट और रजिस्टर्ड कंपनी बनी थी FFC। उसके अलावा FFC और SAS को कमिट करती है कि इधर मैनली वर्क आवर्स को देखा जाता है और सेफ्टी वर्क आवर्स को परस्यू किया जाता है, और अगर कोई भी हादसा ना होता है तो उसमें एम्प्लॉयज़ और इंजीनियर्स को बेनिफिट्स दिए जाते हैं, ताकि वो परसुएड करें लोगों को
कि वो उस एनवायरनमेंट में काम करें, सेफ एनवायरनमेंट में काम करें, उसको फॉलो करें. और इसके लिए मैं आगे बताऊंगा भी कि जब मैंने अपना इंटर्नशिप एक्सपीरियंस लिया तो मुझे उस सेफ्टी के क्या बेनिफिट्स उन्होंने प्रोवाइड किए. और इंजीनियरिंग के हिसाब से मैं बताऊंगा, आप सबको गाइड करूंगा कि हमारे पास पाकिस्तान में फिलहाल दो सर्टिफिकेशन हो रही हैं, एक ओसास की हो रही है और एक और सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी भी सर्टिफिकेशन हो रही है. बेसिकली ये वन मंथ की सर्टिफिकेशंस होती हैं, पर एज ए इंजीनियर हमें इस तरह से बेनिफिशियल करती हैं कि अगर हम किसी इंडस्ट्री में अप्लाई करते हैं एंड वी हैव दिस सर्टिफिकेशंस इन आवर हैंड, देन वी विल बी ऑन द टॉप हैंड ऑफ देयर लिस्ट. लाइक हमारा नाम सबसे ऊपर आएगा, क्योंकि आज की इंडस्ट्रीज में इन चीज़ों को फॉलो करना लाजमी है. अगर किसी भी इंडस्ट्री में कोई भी हादसा हो जाता है तो सबसे पहले गवर्नमेंट आके उनको पकड़ लेती है कि आपकी इंडस्ट्री काम करने के लायक नहीं है, तो उन पे ताले लग जाते हैं. इस तरह एक पेट्रोलियम इंडस्ट्री थी हमारे पास, बैंकों के नाम से थी, जिसके अंदर उन्होंने उनके उनके पास उनकी फर्नेस तबाह हो गई, मतलब एक्सप्लोजन हुआ. तो उन्होंने तो कोशिश की उसको छुपाने की, पर एट द एंड जब इस तरह का कोई हादसा इंडस्ट्री में हो जाता है तो उसके बाद इंडस्ट्री का सर्वाइव करना मार्केट में वो ना होने के बराबर हो जाता है. इसलिए सेफ वर्क एनवायरनमेंट हम जितना भी परस्यू कर सकते हैं किसी इंडस्ट्री में, वो करती है इंडस्ट्री, और इसी को वो सबसे बड़ा अपना एसेट समझती है. इसके अलावा टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग कैपेबिलिटीज होती हैं कि जब हम उस ऐसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करते हैं तो वो हमें इनोवेशन का मौका देती है, वो हमें इस चीज़ का मौका देती है कि हम लोग उनके इंटरनेशनल सिस्टम्स के अंदर हम अपनी इंजीनियरिंग स्किल्स, अपना माइंडसेट यूज़ करके उसके अंदर हम चेंजेस ला सकें इन अ वे कि वो एफिशिएंट हो कंपनी के लिए और बेनिफिशियल हो. और इसी तरह आगे हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट होती है कि जैसे उसके अंदर जितना भी उनको बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं, बोनसेस दिए जा रहे हैं, ताकि वर्कर्स हैप्पी हों अपने वर्क एनवायरनमेंट से. आगे मैं बेसिकली अब फॉलो करूंगा, सबसे पहले मैं स्टार्ट कर दूंगा जॉब अपॉर्चुनिटीज के बारे में, क्योंकि इसको फॉलो करते हुए जाएंगे तो फिर इंटर्नशिप प्रोसेस को फॉलो करना भी आसान हो जाएगा कि ऐसी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की सोच होती क्या है ऐसे कामों में. तो बेसिकली FFC या किसी भी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में दो तरह की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, एक होती है एक्सटर्नल रिक्वायरमेंट, एक होती है इंटरनल रिक्वायरमेंट. इंटरनल रिक्वायरमेंट अभी फिलहाल हमारे लिए नहीं होती है, क्योंकि वो उन लोगों के लिए होती है जो उस इंडस्ट्री में पहले से काम कर रहे होते हैं, और या तो वो एक इंडस्ट्री से दूसरी इंडस्ट्री एक्सचेंज होता है. एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट की बात करें तो FFC अपना एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट इस तरह फॉलो करती है कि वो न्यूज़लेटर में या ऑनलाइन वेबसाइट्स पे या कमर्शियल्स में वो अपना इश्तिहार डालती है कि दे हैव सम स्पॉट्स लेफ्ट फॉर सम एम्प्लॉयज और सम इंजीनियर्स जो वहाँ आके उस चीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं. इस फ्लो चार्ट में मैंने एक्सप्लेन किया है कि सबसे पहले इश्तिहार लगेगा किसी भी इंडस्ट्री का कि फिलहाल इंडस्ट्री में जॉब अपॉर्चुनिटी है, तो या ना भी हो तो आपने अप्लाई करना लाजमी है. क्योंकि होता ये है कि किसी इंडस्ट्री में जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं है पर वो फिर भी आपको ट्रेन करेंगे, क्योंकि FFC जैसी कंपनियां किसी भी कंपनी के अंदर एक 1 ईयर का ट्रेनिंग प्रोसेस होता है, उसके बाद जाके कंफर्मेशन होती है कि आप रखे जाओगे या नहीं. इसका फायदा ये होता है कि आपको वो एक्सपीरियंस मिलता जाता है, आपको वो एक वर्क एक्सपीरियंस मिलता जाता है, और आपको समहाउ उस टाइम पीरियड में वो आपको सैलरी दे रहे होते हैं. ये नहीं है कि वो आपको सिर्फ यूज कर रहे होते हैं, वो आपको सब कुछ सारे बेनिफिट्स दे रहे होते हैं उस दौरान. पर यह है कि अगर आप खुदा ना खास्ता कन्फर्म नहीं होते पर फिर भी आप एक फेज से गुजर के जाते हो कि अगर आप किसी और इंडस्ट्री में अप्लाई करोगे तो आपको उस चीज़ का पता होगा कि आगे आपको किस तरह प्रैक्टिस करनी है और किस मेथडोलॉजी को फॉलो करना है. तो इसके अंदर सबसे पहले इश्तिहार लग गया, उसके बाद हमारे पास FFC एक NTS टेस्ट करती है, जिसके अंदर बेसिकली हमारे इंजीनियरिंग डिग्री से रिलेटेड कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं जिसके क्वेश्चंस होते हैं, जैसे पावर जनरेशन हो गया, पावर सिस्टम प्रोटेक्शन हो गया. ये कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिन पे इंसान को हमेशा ही थोड़ी बहुत ग्रिप होनी चाहिए. ज़्यादातर लोग NTS टेस्ट को पास कर लेते हैं, पर जो असल इशू आता है वो इंटरव्यूज में आता है. अब इंटरव्यूज भी दो किस्म के होते हैं, सबसे पहले एक NTS टेस्ट के बाद एक इंटरव्यू होता है, जिसके अंदर बेसिकली वो इंटरव्यू लेते हैं कि बैकग्राउंड को देखते हैं, आपके वर्क एनवायरनमेंट को देखते हैं, आपकी नॉलेज को देखते हैं, इवन दो आपके फिजिकल करेक्टर को भी देखते हैं. यहाँ हर चीज़ जज की जा रही होती है, ये नहीं है कि आपने पढ़ लिया और आपने फिजिकल करेक्टर डेवलप नहीं किया, आप कॉन्फिडेंट नहीं हो, तो हर एस्पेक्ट को देखा जा रहा होता है. अब ये
अब ये इसीलिए चीज़ें लाजमी होती हैं। उसके बाद जैसे मैंने बताया कि वन ईयर की ट्रेनिंग होती है, जिसके अंदर अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के अंदर आपको इंटरनल और एक्सटर्नल ट्रेनिंग भी दी जा सकती है। इंटरनल ट्रेनिंग मतलब ये है कि आपको उसी इंडस्ट्री के अंदर ट्रेनिंग दी जा रही है, और यहाँ तक के एक्सटर्नल ट्रेनिंग भी होती है जिसके अंदर बेसिकली FFC क्या करती है कि वो आपको 2 to 3 months बाहर भेज देते हैं। फर्ज करें कि FFC के अंदर सिमेंस का सिस्टम फॉलो हो रहा है, वहाँ उनके स्विच गियर्स लगे हुए हैं और उनका पूरा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम फॉलो किया जा रहा है। पर पाकिस्तान में जैसा आपको पता है कि उसके स्पेशलाइज प्रोफेशनल्स कोई नहीं होते, इसलिए ये FFC अपना एक एसेट बनाने के लिए आपको बाहर भेज देती है ताकि आप वहाँ जाके ट्रेनिंग हासिल करो और वापस पाकिस्तान में आके उनके लिए एक एसेट बनो, और ताकि आप उनके लिए हमेशा बेनिफिशियल रहो, क्योंकि कंपनी हमेशा बेनिफिट्स को देखती है। अब देखिए ना, एक कंपनी है वो आपको इसलिए नहीं हायर कर रही है कि आप बड़े ज़हीन हो, आप पढ़ने में बहुत अच्छे थे, आपने बहुत अच्छा GPA लिया हुआ है, वो इस चीज़ को नहीं देखते। वो इस चीज़ को देख रहे होते हैं कि आप उनके लिए कितना कारआमद हो, आप उनके लिए बेनिफिट कितने हो, क्यों आप सैलरी खाने नहीं आए, आप उनके पैसे बचाने आए हो। फॉर एग्जाम्पल, वहाँ के एक इंजीनियर थे जिन्होंने मुझे एक बात बताई कि यहाँ उस बंदे की इज्जत होगी जो FFC का पैसा बचाएगा, वो इस लिहाज से कि उसको स्मार्ट डिसीजन लेने होंगे, उसको इस तरह के फैसले करने होंगे कि वहाँ ऐसे फैसले लेके जा सकें जहाँ सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकल और बेनिफिशियल हो कंपनी के लिए। और इसी को देखते हुए फिर उनकी परफॉर्मेंस मैनेजमेंट इसी चीज़ को देख रही होती है कि कितना कारआमद है इंडस्ट्री के लिए, क्योंकि इंडस्ट्री को अपना एक तो है ना कि उन्होंने आपको हायर करना है तो वो अपने बेनिफिट्स देखेंगे, तो उसका फिर वो 60% बेनिफिट आपको भी देंगे लिविंग स्टाइल से और उसके बेनिफिट से और उसके जितने भी बाकी एसेट्स जो आपको प्रोवाइड करेंगे। और परफॉर्मेंस मैनेजमेंट के बाद HR आपसे आपके CV, आपके रेज्यूमे, आपकी फाइनल प्रेजेंटेशन, वो सब कुछ होगा, और उसके बाद जाके आपका एक फाइनल इंटरव्यू होगा जिसके अंदर देखा जाएगा कि आप FFC ज्वाइन क्यों करना चाहते हो। ये चीज़ें मैं आपको इंटरव्यू टिप्स के अंदर बताऊंगा कि बेसिकली ऐसी इंडस्ट्रीज इंटरव्यू में क्या चीज़ देख रही होती है एक इंसान के अंदर। अब नेक्स्ट प्रोसेस जो हमारे पास है वो इंटर्नशिप का है, जैसे कि अब हमारे जूनियर्स इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर FFC में होपफुली अप्लाई करें। आई वुड रियली रिकमेंड देम कि वो FFC जैसी कंपनी में जाएं, क्योंकि नो डाउट वहाँ टेक्निकल के अलावा नॉन टेक्निकल स्किल्स भी सिखाए जाते हैं, और जैसे कि मैं आपको बताऊँगा अभी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल FFC के अंदर जो इनका इंटर्नशिप का प्रोसेस होता है वो ये होता है कि वो अनाउंसमेंट करते हैं। बेसिकली FFC जैसी कंपनीज कोशिश करती हैं कि इनकी जो अनाउंसमेंट्स हों वो छुपी से छुपी रहें, क्योंकि बेसिकली इन्होंने एक ईयर के अंदर एक NM के अंदर मोस्टली 60 to 65 स्टूडेंट्स ही इंटर्नशिप में रखने होते हैं। तो बेसिकली फिर वो कोशिश करते हैं कि जो उनके रिलेटिव्स में जो बच्चे हैं जो वर्किंग एनवायरमेंट्स में काम करें उनको रखा जाए। पर अगर आपको किसी भी तरह ये अपॉर्चुनिटी मिले कि आप सुने कि FFC इस तरह से इंटर्नशिप के लिए अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रही है, तो उसको मिस आउट ना करें। इवन तो लोगों को लगता है कि यार वो सिंध में है और वहाँ कुछ भी नहीं होगा, पर मैं इतना बता दूँ कि FFC आपको एकोमोडेशन भी देगी। दे विल गिव यू फूड सप्लाईज एंड मैनेजमेंट फैसिलिटीज, जहाँ क्लब वगैरह सब कुछ होगा, और उसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन भी देखी जाएगी। इट मीन्स दैट आपको वहाँ जाके किसी चीज़ की टेंशन नहीं करनी पड़ेगी, किसी चीज़ की भी टेंशन नहीं होगी। दे हैव एवरीथिंग प्रोवाइडेड फॉर यू। उसके बाद जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करोगे, क्योंकि आपने उनका एक वेबसाइट है careers.ffc.pk, तो वहाँ एप्लीकेशन अप्लाई करोगे और सिलेक्ट करोगे आपने कौन से मंथ के दौरान अपना इंटर्नशिप पीरियड रखना है। उस एप्लीकेशन के बाद शॉर्ट लिस्टिंग होगी। तो जैसा कि मैंने बताया कि शॉर्ट लिस्टिंग के अंदर भी फिर देखा जाता है कि एक तरह से कि कौन से बच्चे अच्छे हैं स्टडीज़ के अंदर, क्योंकि यहाँ स्टाइपेंड भी दिया जाता है FFC के अंदर। उसके साथ साथ जिन बच्चों का GPA अच्छा है और जो यूनिवर्सिटी के थ्रू अप्लाई करते हैं उनको स्टाइपेंड बेनिफिट्स और उनको काफ़ी कुछ चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं। उसके बाद फिर जब आप वहाँ ज्वाइन करते हो तो उसके बाद की टेक्निकल ट्रेनिंग होती है। टेक्निकल ट्रेनिंग 2 to 3 days की होती है। फिर आपकी सेफ्टी ओरिएंटेशन होती है, जिसके अंदर बेसिकली आपको वहाँ के सारे सेफ्टी प्रिकॉशंस के बारे में बताया जाता है और आपको वो वर्किंग टूल्स देते हैं, जैसे सेफ्टी हेलमेट, सेफ्टी ग्लासेस, इसको हम PP कहते हैं, पर्सनल सेफ्टी इक्विपमेंट। तो आपको वो सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है, इवन जो गैस मास्क भी, क्योंकि वहाँ अमोनिया और क्लोरिन जैसी गैसेस होती हैं, तो उसके लिए आपको सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है।
ये तो हो गया कि इंटर्नशिप प्रोसेस क्या होता है. अब मैं आपको थोड़ा बताना चाहूँगा कि मेरा इंटर्नशिप एक्सपीरियंस क्या रहा है वहाँ. अगर मैं आपसे अपना इंटर्नशिप स्केड्यूल शेयर करूँ, तो बेसिकली ये मेरा इंटर्नशिप स्केड्यूल था. मैंने 1 अगस्त को वहाँ ज्वाइन किया था. अब देखा जाए तो यहाँ काफ़ी सारे पैरामीटर्स को फॉलो किया गया है और हर एक पैरामीटर की डेट रखी गई है, जिसमें एक डिफरेंट इंजीनियर आपको टीच कर रहा होता है उस एरिया की स्पेशलाइजेशन के हिसाब से. यहाँ इंजीनियरिंग से लेके नॉन टेक्निकल स्किल्स भी आ जाते हैं, जैसे सिंगल लाइन डायग्राम, पावर जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, उसके बाद मीडियम वोल्टेज, लो वोल्टेज, प्रोडक्शन रिलेज, ANSE कोड्स. ANSE कोड्स भी मैं आपको बताता हूँ वो क्या चीज़ है. बेसिकली ये सारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करके इन्होंने एक अपना सिस्टम बनाया हुआ है. तो उसके अलावा फिर नॉन टेक्निकल के अंदर लॉस रिपोर्ट्स, प्रोडक्शन लॉस रिपोर्ट्स, सब एसएसटीज, ये सारी चीज़ें हैं जो आप वहाँ फॉलो करेंगे. बेसिकली आप जब वहाँ जाएंगे तो आपको ज़्यादा आइडिया होगा इस चीज़ का. पर यह है कि FFC जैसी इंडस्ट्री में जो सबसे बड़ा बेनिफिट होता है ना, वो ये है कि ये ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ आपको जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन और यूटिलाइजेशन तीनों एस्पेक्ट्स एक ही जगह मिलेंगे. यहाँ तक कि आप तरबेला जाएं तो वहाँ बेसिकली आपको जनरेशन के बारे में ज़्यादा इल्म दिया जा रहा होगा, पर ये ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ इन तीनों फैक्टर्स को आपको एक्सप्लेन किए जाएंगे. आपको नो हाउ होगी इन चीज़ों की, तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि आप एक ही 6 वीक के इंटर्नशिप पीरियड के अंदर इन तीनों चीज़ों को अडॉप्ट कर रहे हो, इन तीनों चीज़ों को सीख रहे हो. और इसके अलावा सिर्फ ये नहीं है, उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन के कुछ इनके डिपार्टमेंट्स हैं, आपको वहाँ भी भेजा जाता है, ताकि आप सिर्फ अपनी फील्ड नहीं अब बाकी फील्ड्स में भी देखो. क्योंकि होता इस तरह है कि किसी आप एज ए इंजीनियर हो, आपने इंशाल्लाह किसी न किसी दिन किसी कंपनी के GMP बनना है या वहाँ का जनरल मैनेजर बनना है. पर जनरल मैनेजर बनने के लिए सिर्फ इलेक्ट्रिकल नॉलेज काफ़ी नहीं होती है. एक जनरल मैनेजर को केमिकल इंडस्ट्री के बारे में पता होना चाहिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बारे में पता होना चाहिए, इन सारी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए. और यही चीज़ FFC हमेशा अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेन कर रही होती है कि वो सिर्फ अपनी फील्ड में नहीं, वो सारी फील्ड्स के अंदर एक स्किल डेवलप करें. इवन तो इसको कहते हैं कि मास्टर ऑफ ऑल एंड स्किलफुल ऑफ नन, कि उनको सारी चीज़ों का पता है पर उनका स्किल किसी में नहीं है, पर वो उन चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं. इसी के साथ साथ इंटर्नशिप पीरियड के अंदर आपसे क्विजेस लिए जाते हैं, क्योंकि बेसिकली मैंने अपने दोस्तों का सुना है उनका इंटर्नशिप पीरियड इस तरह गुजरा होता है कि वो 2-3 दिन इंटर्नशिप के लिए जाते हैं और उनको 6 वीक का सर्टिफिकेट मिल जाता है. पर मैं इतना बता दूं कि FFC में ये चीज़ें उतनी आसानी से नहीं मिलती हैं. बेसिकली वहाँ आपका वीकली टेस्ट होते हैं, आपकी वीकली असेसमेंट्स होती हैं, आपके वीकली प्रेजेंटेशन होती हैं जो आपको फॉलो करनी होती हैं. और इवन तो अगर आप लकी रहें तो बेसिकली वहाँ आपको अगर शटडाउन चल रहा हो तो वहाँ आपको मैनुअली चीज़ें ऑपरेट भी करना सिखाते हैं कि स्विच गियर के पैनल्स और मोटर की स्टार्टिंग यूटिलाइजेशन के अंदर. वहाँ हाई वोल्टेज, लो वोल्टेज मोटर्स लगी हुई हैं, उनका एक पूरी स्टार्टअप उसका मैकेनिज्म है, वो आपको फॉलो करवाया जाता है. और ये चीज़ें सिर्फ बातों से काफ़ी लगेंगी कि काफ़ी प्रोफेशनल है, पर ट्रस्ट मी दे आर वेरी ईजी. पर आपको वो सिखाएंगे उसी वक्त जब आप ऐसी इंडस्ट्री में जाके ज्वाइन करोगे, जब आप ऐसी इंडस्ट्री में जाके उनके साथ काम करेंगे तो आपको फिर ये चीज़ों का पता चलेगा. हमने तो PSA में पढ़ लिया कि एक सिंगल लाइन डायग्राम क्या होती है, पर और वहाँ सिर्फ हमें पढ़ाया गया कि अच्छा जी थ्री बस पार्ट्स को कनेक्ट कर दो तो आपकी सिंगल लाइन डायग्राम बन गई. पर बेसिकली इस तरह होता नहीं है. वहाँ बस बार से क्या, वहाँ 8-8 सबस्टेशन होते हैं कंपनी के अंदर, और उसकी सिंगल लाइन डायग्राम ही पढ़ना बड़ा मुश्किल काम होता है. 3-phase डायग्राम तो अलग बात है. तो मेरी एक राय, मेरा एक एडवाइस आपको ये होगी कि अगर आप कहीं भी इंटर्नशिप में जाएं तो काइंडली प्लीज उनकी इंटर्नशिप स्केड्यूल को फॉलो करें, वहाँ उनको सीखें. क्योंकि अगर इंटरव्यू के हिसाब से बात की जाए तो इंटरव्यू के अंदर आपकी इंटर्नशिप का 40% फैक्टर होता है, कि वो आपसे इंटर्नशिप का क्वेश्चन लाजमी पूछेंगे. और आपने जहाँ इंटर्नशिप की होगी तो आप उतना ही फंसोगे इंटर्नशिप के अंदर. तो बेहतर ये है कि आप अपनी जो भी आपको अपॉर्चुनिटी मिले उसको फुली अवेल करें. आगे मैं प्रोफेशनल डेवलपमेंट के बारे में बात करना चाहूँगा, तो बल्कि इससे पहले आई वॉन्ट टू टेल यू अबाउट द पावर सिस्टम एंड लाइक
a little brief about power system and its protection about FFC. So basically, मैंने उनके लिए एक report लिखी थी during my internship period. तो basically उसके अंदर जितनी भी चीज़ें हैं पढ़ाई गई, तो मैं उनका एक आपको ब्रीफ बता दूंगा कि ये चीज़ें क्यों इंपॉर्टेंट है ऐसी इंडस्ट्री में. अब आपको लगेगा कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियर में इंजीनियरिंग के अंदर हम लोगों ने पावर प्लांट लगा दिया और एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का काम ख़त्म. ऐसा कहीं नहीं होता, क्योंकि एक बार आपने पावर प्लांट लगा दिया तो उसके बाद आने वाले सालों में इतनी कुछ चेंजेस होंगी उस पावर प्लांट के अंदर, इतनी कुछ चीज़ें होंगी उस ट्रांसमिशन नेटवर्क के अंदर कि वो चीज़ें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी टाइम टू टाइम. आपको अगर अपना सिस्टम अपग्रेड करना है तो आपको अपनी लाइन की कैपेसिटी, लाइन का लोड कैलकुलेट करके उसको इन्हांस करना पड़ेगा, और वो सब कुछ चीज़ें फॉलो की जाती हैं ऐसी इंडस्ट्री में. और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का काम कभी ख़त्म नहीं होता है. इतनी अपॉर्चुनिटीज़ है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए कि अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर कम्प्लीटली अपनी फील्ड के अंदर काम करे तो वो थक जाएगा. और ऐसी इंडस्ट्री के अंदर एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर उनको बेसिकली एक डिपार्टमेंट दे दिया जाता है कि फर्ज करें मैं एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर तो मुझे एक सबस्टेशन का काम दिया जाएगा. अगर मैं चारों के पांचों सबस्टेशन पे काम करने लग गया तो वो मेरे लिए मेरे जैसे बंदे के लिए नहीं हो पाएगा, क्योंकि उन सारी चीज़ों को मैनेज करना, उसके अंदर फॉल्ट को, उसके अंदर कोई अनोमली हो जाती है, उन चीज़ों को बर्दाश्त करना किसी मेरे बस की बात नहीं होगी अकेले की. बेसिकली एफएफसी का पावर सिस्टम जो है वो एक पूरा एक नेटवर्क चेन है, जिसके अंदर हमारे पास जनरेशन है. जनरेशन के अंदर हम सबसे पहले गैस उनके पास गैस टर्बाइन है जो कि टर्बोमैक की है 17,000 किलोवाट एम्पेयर की. उसके अलावा हमारे पास दो स्टीम टर्बाइंस हैं 10,000 की, और एक डीजल जनरेटर है 1900 केवीए का. ये हमारे पास उनकी पावर जनरेशन है. उसके बाद उन्होंने अपने सारे एरिया में डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है. उसके अंदर मीडियम वोल्टेज स्विच गेयर आया था, फिर पावर सेंटर आया था. पावर सेंटर के अंदर बेसिकली उनका जितना भी लो वोल्टेज होता है वो उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं. उसके बाद एनसीसी मोटर कंट्रोल सेंटर आ जाता है. अब आप सोच रहे होंगे कि हम लोग पावर जनरेशन से डायरेक्टली अपने यूटिलाइजेशन तक क्यों ना ले जाएं सारा सिस्टम. तो होता है इस तरह है कि यहाँ ही सारी प्रोटेक्शन की बात आती है कि किसी भी सिस्टम के अंदर प्रोटेक्शन लाजमी होती है. यहाँ तक कि जनरेशन की प्रोटेक्शन होती है, बस बार की प्रोटेक्शन होती है, दो बस बार आपस में कनेक्ट हैं उनकी प्रोटेक्शन होती है, बस टाई जिसको कहते हैं. उसके बाद फिर उसको सब डिवाइड किया जाता है कि पावर सेंटर की प्रोटेक्शन होती है, फिर एमसीसी की प्रोटेक्शन होती है. कि फर्ज करें खुदा ना खासा एक छोटी मोटी ट्रिप कर गई है तो उससे ये ना हो कि आपका पूरा का पूरा जनरेशन ही बंद हो जाए, आपका पूरी जनरेशन ही ट्रिप हो जाए, तो इससे प्लांट तो बंद हो जाएगा सारा का सारा. और ऐसी इंडस्ट्री के लिए एक प्लांट बंद होना सबसे बड़ी एनोमली होती है. और अगर अनाकाश्ता आपकी वजह से प्लांट बंद हो जाए तो वो इस चीज़ को दोबारा नहीं देखेंगे. वो इस चीज़ पे वो आपको निकालना ज़्यादा पसंद करेंगे, और वो ऐसी इंडस्ट्री में कोई गलती मंजूर भी नहीं करते. तो बेसिकली कोई गलती इंसान से ना हो, इसीलिए ये सारा का सारा प्रोटेक्शन सिस्टम बनाया गया है, जिसके अंदर हमारे पास ये जिस तरह मैंने बताया पावर सेंटर, मोटर कंट्रोल सेंटर, ये सारे उसके पार्ट्स हैं जो एक चेन में फॉलो कर रहे हैं. उसके अलावा प्रोटेक्शन सिस्टम, जैसे मैंने आपको बताया कि प्रोटेक्शन सिस्टम हमें हर चीज़ में चाहिए. यहाँ तक ये लाइन आ रही है, लाइन जा रही है, कोई एक स्विच के दूसरे स्विच के दरमियान भी हमें प्रोटेक्शन सिस्टम चाहिए, जिसके लिए हम रिलेज इस्तेमाल करते हैं. जिसके रिलेज के अंदर हमारे पास फिर नेगेटिव फेज, ओवर करंट, डिफरेंशियल रिलेज. फिलहाल तो ये मेरी बातें हैं सर के ऊपर से गुजरेंगी, पर मैं सिर्फ ये बात बताना चाहता हूँ कि ये जो टॉपिक्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं ऐसी इंडस्ट्रीज के लिए. या कहीं भी चले जाएं, बेशक आप तरबेला चले जाएं या आपकी बाहर जॉब लग जाए, तो प्रोटेक्शन सिस्टम ऐसा सिस्टम है जिसको आप कभी निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं. आपको ये बहुत अच्छी तरह के तरीके से स्टडी करना है, वरना इसके अलावा यू विल बी नॉट अ वैल्यूएबल सोर्स फॉर दिस कंपनी, बिकॉज यू वॉन्ट हैव द इनफ स्किल्स फॉर देम टू हायर यू. तो इसके लिए फिर काफ़ी सारी सिस्टम्स आ जाते हैं जिनको आप इंशाल्लाह जब आप ऐसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करेंगे तो वो आपको सिखाएंगे. और इंशाल्लाह होपफुली मेरी दुआ है कि मैं खुद भी ऐसी इंडस्ट्री में ज्वाइन कर लूँ. उसके बाद हमारे पास अगर देखा जाए तो एक और चीज़, बल्कि लेट्स परस्यू फॉर द प्रोफेशनल डेवलपमेंट फेज. सॉरी
टेल यू अबाउट द प्रोफेशनल डेवलपमेंट. ऐसी इंडस्ट्रीज के अंदर प्रोफेशनल डेवलपमेंट को बहुत देखा जाता है और मतलब इसको बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा. आप एज अ इंजीनियर जा रहे हो, आप एज अ वर्कर या डिप्लोमा होल्डर नहीं जा रहे. और याद रखिएगा कि आप में और एक डिप्लोमा होल्डर में फ़र्क होना चाहिए. एक एक मतलब एक होता है ना, जैसे एक गाड़ी का उस्ताद होता है कि जिसको सब चीज़ का पता होता है, और एक आप एज अ इंजीनियर जिसको मे बी कुछ चीज़ों का ना पता हो, पर आप में फ़र्क होना चाहिए. वो इस तरह हो सकता है कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ कि मेरे अंडर एक टेक्नीशियन काम कर रहा है, जिसको मैं कह दूँ कि यार जाओ वहाँ एक टर्बाइन लगी हुई है उसके अंदर एक फॉल्ट आ रहा है, वो मुझे देख के बता दो. तो बेसिकली वो टेक्नीशियन जाएगा, वो जाके वहाँ देखेगा और वो मुझे आके बताएगा कि सर वो टर्बाइन तो इतनी बड़ी थी, उसके अंदर वो सर आवाज़ आ रही है पता नहीं किस चीज़ की, मुझे लगता है कि स्क्रू ड्राइवर या पाना घुसा देंगे तो वो शायद ठीक हो जाए. ये एक टेक्नीशियन है. जबकि आप एज इंजीनियर जब वहाँ जाओगे तो आप जाके बताओगे सर बेसिकली, जब आपसे पूछा जाएगा तो आप बताओगे सर बेसिकली हमारे पास जो टर्बाइन लगी हुई है उसकी जो एक्सियल मोटर्स हैं या उसका जो टॉर्क है वो हमारे पास, या उसके अंदर अनबैलेंसिंग आ गई है. मतलब आप इस तरह की टर्म्स यूज करोगे जो आपकी प्रोफेशनलाइजेशन शो करेगी, कि वो बताएगी कि आप एक प्रोफेशनल हो, आप एक इंजीनियर, क्योंकि आपने एक प्रोफेशनल अंदाज में स्टडी की है. और उसके अलावा आप ऐसी बातें नहीं करोगे जिनका कोई सर पैर नहीं होगा. आप उनको टू द पॉइंट बातें बताओगे जो कि रिलेट करेंगे चीज़ों से, और ना कि सिर्फ आप वहाँ जाके सिर्फ देख कर आओगे, आप उसका एक सॉल्यूशन भी ड्राइव कर आओगे कि बेसिकली सर उसकी अनबैलेंसिंग की वजह है तो मे भी उसकी शाफ्ट नीचे से फिसल गई है, या इस तरह की आप कोई ना कोई उनके लिए एक रीज़न या उनके लिए कुछ सॉल्यूशन ज़रूर लेकर आओगे. यही आपको चीज़, यही एज ए इंजीनियरिंग कोर्स आपको सिखा रहा होता है और आपको एक टेक्नीशियन से अलग करता है. तो बेसिकली इसमें मैं कुछ पॉइंट्स हाईलाइट करूंगा. सबसे पहले जो हमारे पास आएगा कि यू हैव टू बी अ प्रॉब्लम सॉल्वर, यू हैव टू बी एन एसेट फॉर द कंपनी. के जैसे मैंने पहले बताया था कि आपको कंपनी के लिए प्रॉफिटेबल बनना है, आपको उनका एसेट बनना है, आपको उनके लिए एक इकोनॉमिकल फैक्टर बनना है. उसके अलावा यू हैव टू टैकल योर थिंग्स इन योर डोमेन. यानी हम एज ए इंजीनियर जब किसी कंपनी में जाते हैं तो हम क्या करते हैं कि हम बेसिकली हम जाके कहते हैं कि सर जी हमें तो सारा आता है, मतलब हम वो काम भी कर लेंगे, हम ये काम भी कर लेंगे, हमें वो वाला काम भी आता है. किसी भी इंडस्ट्री में जाके ये काम आपने कभी भी नहीं करना, क्योंकि बेसिकली होता क्या, इससे क्या होगा कि जब आप ओवर कॉन्फिडेंट होंगे तो आप अपने आप को खुद ही फंसा लेंगे. जब आप इसी इंडस्ट्री में जाते हैं तो वो आपको एक ही डोमेन में रखते हैं, वो इसके वजह यही होती है ताकि आप उसी डोमेन में अपना दिमाग लड़ाएं और उसी डोमेन में अपने स्किल सेट को इम्प्रूव करें. यहाँ के ये नहीं कि आप हर चीज को देखने लग जाएं. और इसकी वजह से होता क्या है कि आप कुछ खराब कर देते हैं, और इवन दो आप बेशक जितने प्रोफेशनल इसका कोई फायदा नहीं है. इससे रिलेटेड एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे यहाँ कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो सोचते होंगे कि हमें एमएस कर लेनी चाहिए बाहर जाके और हम वापस पाकिस्तान में एक अच्छी जॉब पे लग जाएंगे. तो पाकिस्तान से हिसाब से मैं आपको अगर बताऊं और जो मुझे वहाँ के इंजीनियर्स और वहाँ के मैनेजर ने बताया कि पाकिस्तान के अंदर ओवर स्किल्ड पर्सन की कोई वैल्यू नहीं है. आप बाहर जाके एमएस करके आएंगे तो जब आप वापस पाकिस्तान में आएंगे तो आपकी कदर उतनी होगी जितनी एक इंजीनियर की है. यहाँ तक कि ऐसा भी हो सकता है कि वो आपको ओवर स्किल्ड होने की वजह से हायर ही ना करें, वो कहें कि भाई आप तो ओवर स्किल्ड हैं, आप शायद हमसे ज़्यादा पैसे मांग लेंगे, तो सॉरी वी कांट हायर यू. तो बेसिकली अगर आपने एमएस करना भी है ना तो आप बाहर से जाके करें और बाहर की ही हो जाएं, फिर पाकिस्तान में आके जॉब करने का कोई फायदा नहीं है. ऐसी इंडस्ट्रीज में, सारी इंडस्ट्रीज में इस चीज़ की कोई वैल्यू नहीं है एमएस की एज अ जॉब परस्पेक्टिव. हाँ ये है कि आप टीचिंग फील्ड में आ जाए, वहाँ आपको पता है जिस तरह हमारे सर रबीब हैं, ही हैज बीन सो सक्सेसफुल इन दिस डिपार्टमेंट एंड ही इज बीन वर्किंग सो हार्ड. सो बेसिकली अगर if you want to make him as your role model then why not. uske alawa agar main baat karunga to aapko sirf technical skills nahi aapko non technical skills bhi aane chahiye. jaise hamare engineering mein sikhaya jata hai reporting ke bare mein, technical report writing jo hamara course aata hai engineering field ke andar, hum log sochte hain ki is cheez ka fayda kya hai hamare engineering mein, matlab हमें रिपोर्टिंग सिखा दी है, हम ये लेटर्स, हम लोग ये रिपोर्ट्स कहाँ लेके जाएंगे.
इनकी हमारे इंजीनियरिंग डिग्री में क्या वैल्यू है, तो इनकी बहुत ज्यादा वैल्यू है एक इंजीनियर के लिए जो वहां बैठा हुआ है, जहाँ जहाँ वो उसके अंडर इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, जहाँ उसको चीजें मैनेज करनी है। उस इंजीनियर को डेली अपने हेड को रिपोर्ट लिखनी होती है, उस इंजीनियर को कोई भी एनोमली हो जाए तो उसको प्रोडक्शन लॉस रिपोर्ट लिखनी पड़ती है, उसको मिनट्स ऑफ मीटिंग लिखने पड़ते हैं कि अगर कोई मीटिंग हो रही है तो वहाँ मिनट्स ऑफ मीटिंग लिखने पड़ते हैं। ये एक एक रिकॉर्ड सेव किया जाता है और स्पेशली आपका नाम वहाँ हाईलाइट होता है कि फिलहाल बंदे ने मिनट्स ऑफ मीटिंग लिखी है। और इस चीज को रिकॉर्ड रख के अगर फर्ज करें कोई ना खुदा ना खास्ता कुछ मसला आ जाता है तो वो इस रिकॉर्ड को दोबारा देखते हैं जो आपने रिपोर्टिंग की होगी, क्योंकि ये उनको एक गाइड प्रोवाइड करती हैं। सारी की सारी ये रिपोर्ट्स होती हैं कि ये किसी बाहर से आके इंजीनियर ने उनको मशवरा दिया था कि आपके यहाँ 16,000 केवी के बजाय यहाँ 18 का लगाएं, उसकी क्या वजह थी वो उस रिपोर्ट में देखा जाता है। क्योंकि लोग रिटायर होते हैं, लोग चले जाते हैं, उसके बाद जो न्यू हायरिंग होगी उनको उस इंडस्ट्री का कुछ नहीं पता होगा, उसके लिए कोई ना फिर रिकॉर्ड तो लाजमी है, तो उस रिकॉर्ड के लिए हम बेसिकली इन चीजों को फॉलो करते हैं। उसके अलावा आपको ओपन माइंड होना चाहिए, मतलब ऐसी इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो ओपन माइंडनेस को प्रज्यूम करती हैं, कुछ लोग होते हैं जो क्लोज माइंडेड होते हैं और चीजों को एक ही तरीके से देख रहे होते हैं, और इवन दो अपनी नॉलेज को भी वो सिर्फ मतलब एक एस्पेक्ट पे रख के बैठे होते हैं, पर उनको इस चीज का अंदाजा नहीं होता कि ऐसी इंडस्ट्रीज में आपको नॉलेजफुल होने के साथ साथ ओपन माइंडेड भी होना चाहिए कि अगर फर्ज करें आपको किसी से बात करनी पड़ती है या आपको कोई ऐसा मीटिंग या ऐसा कोई रिलेशन परफॉर्म करना पड़ता है जिसमें आपकी सोच अलग है पर इंडस्ट्री की सोच अलग है, वहाँ आपको अपनी सोच थोड़ी सी तोड़नी पड़ेगी, तो ये भी एक चीज फैक्टर है इस चीज में। उसके अलावा एक फिजिकल इंप्रेशन है, जिस तरह मैंने बताया कि आपकी इंटरव्यूज के अंदर फिजिकल इंप्रेशन को देखा जाता है, आपके बॉडी स्टाइल, आपका गेटअप, इवन तो आपकी कोकरिकुलर एक्टिविटीज जिसमें स्पोर्ट्स शामिल हैं, ये चीजें देखी जाती हैं, क्योंकि वो इंडस्ट्री ना सिर्फ आपको एज अ वर्क पर्सन रख रही होती है, वो आपको आने वाली जनरेशन जो वहाँ काम कर रही है उनके लिए एक रोल मॉडल भी लेके जा रहे होते हैं, तो ये चीजें काफी इम्पैक्ट करती हैं। और उसके अलावा यू शुड ऑलवेज ऑप्टिमाइज योर डे, ऑलवेज कम्प्लीट योर टास्क ऑन डेट, और इन चीज़ों का एहसास आपको उस वक्त ही होगा जब आप ऐसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करेंगे, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वर्क बर्डन कितना होता है। अगर आप दिन का काम दिन में नहीं करेंगे तो इट्स गोना बी अ लॉट ऑफ ट्रबलसम फॉर यू। नाउ आई वुड लाइक टू शिफ्ट टुवर्ड द इंटरव्यू टिप्स। सो बेसिकली जिस तरह मैं आपको पहले बता रहा था कि इंटरव्यू के अंदर या NTS टेस्ट के अंदर कुछ सब्जेक्ट्स हैं इलेक्ट्रिकल के जो बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, मैं चाहूँगा कि आप नोट डाउन कर लें ताकि आने वाले फ्यूचर के अंदर जब आपके ये ये कोर्सेज आएँ तो आप इन लोगों को लाइट ना लें। तो इसके अंदर हमारे पास बेसिकली आ जाते हैं पावर प्रोटेक्शन, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, पावर सिस्टम एनालिसिस, पावर जनरेशन और इलेक्ट्रिकल मशीन्स। ये 5 कोर्सेज हैं जो आपकी जान नहीं छोड़ने वाले, यहाँ इनसे पढ़ने वाली एक एक चीज़ आपसे पूछी जाएगी, आपकी लाइफ के अंदर इस्तेमाल होगी, आपके वर्क सिस्टम के अंदर इस्तेमाल होगी, और इनको आपको हमेशा प्रैक्टिस करनी चाहिए और इनको लाइट हैंड नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा एक मे बी मेरे कुछ फेलोज ने इंटर्नशिप की होगी इस साल, तो उन लोगों को एक चीज़ मैं बताता जाऊँ कि मुझे वहाँ के इंटरव्यूअर्स ने जो मैंने उनके HR से मिला तो उन्होंने मुझे बताई कि प्रोफेशनलिज्म के अंदर एक चीज़ काफ़ी लोग इग्नोर कर देते हैं, वो ये है कि फ़र्ज़ करें हम किसी इंडस्ट्री में जाते हैं तो हम वहाँ का सिस्टम तो देख लेते हैं कि अच्छा फ़िलहाल इंडस्ट्री में हमारे पास ये टर्बाइंस लगी हुई हैं, ये जनरेटर्स लगे हैं, ऐसे ऐसे जनरेशन होती है, फ़िलहाल एक्साइटेशन सिस्टम चलता है, पर वो लोग एक चीज़ को भूल जाते हैं कि जो उस कंपनी के अंदर जो मैन्युफैक्चरर्स और जो इक्विपमेंट्स लगा होता है, अगर आप उनकी नो हाउ रखें, उनके नाम को याद रखें, और अगर आप इंटरव्यू में बैठ के उन कंपनी को उन्हीं के सिस्टम के नाम बता दें तो ये एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है उस कंपनी के ऊपर, क्योंकि कंपनी क्या चाहेगी इससे ज़्यादा कि एक नया इंटर्न आ रहा है, एक नया अप्रेंटिसशिप के लिए बंदा आ रहा है और उसको उनकी कंपनी के बारे में पहले से ऑलरेडी नॉलेज है, तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर बनता है
और पॉजिटिव फैक्टर बनता है ऐसी इंडस्ट्रीज के लिए जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं. और हमेशा अपना होमवर्क करके जाएं कि आप उस कंपनी के बारे में होमवर्क करें, उन कंपनी की रिलेशंस, उन कंपनी की प्रॉब्लम्स, यहाँ तक कि आपको जैसे मैंने बताया कि आपको इन कंपनी का एसेट बनना है, उनके लिए प्रॉब्लम सॉल्वर बनना है, तो उनकी प्रॉब्लम्स देख के जाएं कि वो इंडस्ट्री क्या प्रॉब्लम फेस कर रही है उन दोनों में, तो उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ढूंढ के उनको जाके पिच करें, कि उन स्टेक होल्डर्स को पिच करें कि आपकी इंडस्ट्री में ये प्रॉब्लम है एंड मे बी आई कुड बी एसेट फॉर यू. एंड इसी तरह आप इंटरव्यू के अंदर उनको अपने बारे में और अपने बारे में ज़्यादा बता सकते हैं कि आप सिर्फ नॉलेजफुल नहीं, आप एक इंडस्ट्री के साथ चलना जानते हैं. इसके अलावा कभी भी आपने बेसिस को स्किप नहीं करना. मतलब जब आपको जिस तरह हम लोगों को, मुझे याद है कि हमारी लैब होती थी, वर्कशॉप लैब होती थी, जिसके अंदर हम लोगों को ट्यूब लाइट के बारे में और प्लायर्स वगैरह इन सारी चीज़ों के बारे में बताया जाता था, जबकि हम इनको बड़ा लाइट ले लेते थे. पर मुझे इस चीज़ का रियलाइज उस वक्त हुआ जब मैं फाइनल अपना जब मैं इंटर्नशिप ख़त्म कर रहा था और मेरी प्रेजेंटेशन थी, तो मुझे वहाँ के इंजीनियर ने पूछा कि आपने एक जनरेटर के एक्साइटेशन सिस्टम को तो पढ़ लिया कि उसका एक्साइटेशन सिस्टम किस तरह काम करता है, वो फील्ड को किस तरह एक्साइट करता है, आप जरा हमें एक ट्यूबलाइट के एक्साइटेशन सिस्टम और एक जनरेटर के एक्साइटेशन सिस्टम में फ़र्क बताएं. मुझे उस वक्त इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था, मैंने बता दिया कि चोक कॉइल है, ये सब कुछ है. पर बाद में जो रियलाइज़ हुआ कि ये एक्साइटेशन सिस्टम आपस में काफ़ी रिलेट करता है और इसकी स्टडी करना लाजमी है, क्योंकि आपसे वो कुछ भी पूछ सकते हैं. मतलब आपको कुछ भी नहीं पता होगा, आप एक कमरे में बैठे हुए, आपसे वो एक सीलिंग फैन के बारे में पूछ सकते हैं. They are completely bored और उनके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन आता है वो हमेशा आपको पिच कर देते हैं. इसके अलावा ऐसे इंडस्ट्री में जाने के लिए आपको फेलियर सिनेरियोज का भी ध्यान रखना पड़ता है, कि फ़र्ज करें किसी कंपनी के अंदर कोई फेलियर हो जाता है या कोई मसला मसाइल होता है, तो उस चीज़ में आप एज इंजीनियर क्या हेल्पफुल हो सकते हैं उस कंपनी के अंदर. तो फेलियर सिनेरियोज को भी आप स्टडी करें, प्रोटेक्शन सिस्टम के अंदर सारे आएंगे, क्योंकि यही चीज़ें बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, बार बार आप जब जाएंगे आपसे ये चीज़ें पूछी जाएंगी, आपको इस तरह का एक फेलियर सिनेरियो दे दिया जाएगा और आपको बताया जाएगा कि इसको कैसे फिक्स किया जाए, फिर आपको उस हिसाब से आंसर करना पड़ेगा. आफ्टर एट द एंड आई विल जस्ट टेल यू दैट ऑलवेज थिंक विद योर ब्रेन नॉट बाय योर बुक. मतलब आपको अपना दिमाग इस्तेमाल करना है, वो रट्टा सिस्टम, वो थ्योरी आपने पढ़ ली है, पर वो जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको आपने अब ओपनली अपने दिमाग में बिठाना है और उनसे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उनको स्टडी करना है, ताकि व्हेन यू गो इन दिस काइंड ऑफ इंडस्ट्रीज यू आर थिंकिंग फ्रॉम योर ब्रेन नॉट फ्रॉम व्हाट यू हैव रेड. या आप उनको जाके इंटरव्यू में ये ना कहें कि सर मुझे तो मेरे टीचर ने कुछ और पढ़ाया था, आप मुझे कुछ और कह रहे हैं. बेसिकली उनके पूछने का मकसद सेम ही होता है, पर हमारे यहाँ काफ़ी ज़्यादा बुक्स को फॉलो किया जाता है, बात वही होती है पर वो एक डिफरेंट एंगल से शोकास्ट की जाती है. तो इसलिए एक ओपन माइंड रखना बहुत लाजमी है ऐसी इंडस्ट्रीज में. सो दैट्स ऑल फॉर दिस सेशन. थैंक यू. थैंक यू सो मच सर फॉर सच एन इंफॉर्मेटिव सेशन. नाउ वी विल बी मूविंग टुवर्ड्स आवर क्वेश्चन एंड आंसर्स. And all of you are requested to type your questions into the chat box or in the WhatsApp groups, and I'll be reading it out for you. Mr. Azhar, should we start with our first question? Yes. So the first question says that, what do you say about diploma holders? Don't you think they're more trained and professional than engineers like us? Diploma holders, basically, Pakistan mein jo cheez ko follow kiya ja raha hai, aise industries ke andar, wo in cheez ki qadar karte hain, un persons ki जो नॉलेजफुल होते हैं. डिप्लोमा होल्डर्स बेसिकली अपना थ्री इयर्स का कोर्स कर आते हैं, पर उनको उस तरह से वो एक इंजीनियरिंग पर्सपेक्टिव, एक मैनेजमेंट स्किल से नहीं गुजारा जाता.
अब एक डिप्लोमा होल्डर स्किलफुल तो जरूर होता है उस चीजों के लिए के जहाँ वो लैब्स और जहाँ वो टेक्निकल काम होते हैं वहाँ स्किलफुल होता है जरूर है, पर एक इंजीनियर का काम एक इंडस्ट्री के अंदर स्किलफुल होना नहीं सिर्फ होता, वहाँ उसको मैनेजमेंट सीखनी पड़ती है, वहाँ उसको चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है। आप जैसे जैसे आपको प्रमोशन मिलती जाएगी, आपका काम इंडस्ट्री की चीज़ें ठीक करने से हट के आपका काम मैनेजमेंट की तरफ चला जाएगा। आपके अंडर 6-7 इंजीनियर्स काम कर रहे होंगे और आपको उनको मैनेज करना पड़ेगा। डिप्लोमा होल्डर्स को इन चीज़ों का उस तरह से नो हाउ नहीं करवाई जाती है, और इसीलिए ये इंडस्ट्रीज का मतलब जो उनको मुझे बताया गया है कि इंडस्ट्रीज इसीलिए इंजीनियर्स को ज़्यादा प्रस्यूव करती हैं क्योंकि यहाँ हमारे पास ऐसे कोर्सेज होते हैं जो हमें नॉन टेक्निकल और मैनेजमेंट स्किल्स को सिखाते हैं, तो इसलिए उनकी ज़्यादा वैल्यू रहती है ऐसी इंडस्ट्रीज में। Thank you. Second question we're having is, companies like FFC, as you are discussing, don't select many interns. What are your suggestions to get into FFC? Basically, FFC ज़्यादा लोगों को इसलिए hire नहीं करती है क्योंकि या internship के लिए नहीं रखती है क्योंकि इनका जो system होता है internship के लिए वो इनका 1-to-1 system होता है कि वहाँ सिर्फ आप और आपके साथ एक जो इंजीनियर हेड होता है आप दो पर्सनल मिलके अपने फील्ड अपना कोर्स डिस्कस कर रहे होते हैं, आपके साथ एक कोई ग्रुप नहीं होता, इसलिए ऐसी इंडस्ट्रीज के अंदर कम से कम लोगों को रखा जाता है। हाँ, ऐसी इंटर्नशिप को करने के लिए शॉर्टलिस्ट करने के लिए इसका एक तरीका ये है कि जैसे मैंने आपको बताया कि हेड ऑफिस जो होता है किसी भी कंपनी का सारे के सारे जो डिसीजन होते हैं वो हेड ऑफिस में होते हैं, तो इसका तरीका ये है कि आप अपनी यूनिवर्सिटी की तरफ से उस हेड ऑफिस में एफएफसी के जो हेड ऑफिस है वो इस्लामाबाद में है तो अपनी यूनिवर्सिटी की तरफ से एक लेटर लेके हेड ऑफिस भिजवा दें। इससे क्या होगा कि इससे आपको स्टाइपेंड बेस्ड इंटर्नशिप मिलने की काफ़ी चांसेस रहते हैं, और क्योंकि आप एक यूनिवर्सिटी के रिप्रेजेंटेटिव होते हो तो ऐसी मामलों में एफएफसी काफ़ी सपोर्ट करती है कि उनके पास वैरायटी ऑफ स्टूडेंट्स आएँ, ना कि सिर्फ नस्ट और जीकी से स्टूडेंट्स आ रहे हों। Thank you, sir. Last question we're having is, does internship at FFC helps in getting job there? Yes, definitely it will. Basically, जैसे मैंने आपको बताया था कि किसी भी इंडस्ट्री में जब आप इंटरव्यू करने जाते हैं तो आपको उस इंडस्ट्री के बारे में होमवर्क करना लाजमी है, आपको उस इंडस्ट्री का पता होना चाहिए। अब देखा जाए तो 6 weeks किसी इंडस्ट्री को समझना उनके प्रोसेस को समझना इनफ नहीं है, आप साल भी लगा दोगे तो आप उस इंडस्ट्री का प्रोसेस फॉलो नहीं कर सकते, पर इससे फ़ायदा ये होता है कि क्योंकि आप उस इंडस्ट्री में टाइम गुजार चुके होते हैं, आपको उनका वर्किंग एनवायरनमेंट, आपको उनका प्रोसेस, आपका उनके डिपार्टमेंट्स और उनका एक पूरा प्रोसेस फ्लो जो होता है किसी भी हायरिंग या किसी भी प्रोफेशनल लाइफ का वो आपको पता होता है। तो जब आप अपनी डिग्री के बाद अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई करेंगे, अप्रेंटिसशिप बेसिकली जॉब के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं किसी कंपनी में, तो जब उसके लिए अप्लाई करेंगे तो यू विल हैव ऑलरेडी सफिशिएंट नॉलेज अबाउट दैट कंपनी एंड नॉट इवन दैट यू विल बी आल्सो इंट्रोड्यूस्ड विद द इंजीनियर्स। और जब आप वहाँ अप्रेंटिसशिप के लिए जाएंगे तो इससे ज़्यादा हेल्पफुल क्या होगा कि आप उन बंदों के साथ पहले से मिले होंगे, आपका उनके साथ इंट्रोडक्शन हुआ होगा एंड इट विल बी सो बेनिफिशियल फॉर यू इन दैट केस। Thank you so much, Mr. Uzair. So now, as we are done with the queries, it's time to wrap up this amazing webinar. Before, I told you that we are having our organizer over here as well, Mr. Habib. So is there anything, Mr. Habib, you want to say before we conclude our webinar? जी उज़ैर, एक क्वेश्चन था मेरा कि ये इसमें इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन इनका कोई अपना सेल प्लांट है, जनरेशन प्लांट पीवी या विंड या थर्मल या कोई सवाले से, और इस इंडस्ट्री का लोड क्या इलेक्ट्रिकल पर्सपेक्टिव से, मैं अगर कोई आप इसमें शेयर करना चाहें। यस सर, बेसिकली एफएफसी सिर्फ फर्टिलाइजर नहीं प्रोड्यूस कर रही है, बेसिकली ये सारे की सारी 4G फाउंडेशन के अंडर आती है और इसके अंदर हमारे पास इनके विंड जनरेशन लगी हुई है हैदराबाद के अंदर, जिसकी फिलहाल जो जनरेशन है वो 11 किलोवाट है। इसके अलावा जो एफएफसी की अपनी जनरेशन है उनके लोड के हिसाब से जो गैस टरबाइन स्टीम टरबाइन और डीजल जनरेटर मिला के है वो इस वक्त 28
किलोवाट है, तो उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो 14 किलोवाट है, तो उसके हिसाब से उन्होंने अपना पूरा सिस्टम डिज़ाइन किया हुआ है। और अगर आप फौजी फाउंडेशन को देखें तो उनके अंडर काफ़ी सारे जनरेशन प्लांट्स आए थे, जिस तरह एक मुजफ्फरगढ़ के अंदर FFC ने डेवलप किया था, आई डोंट नो द नेम पर इट्स रिलेटेड टू इन दैट केस, वहाँ ये थर्मल से प्रोड्यूस कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि इनके प्रोजेक्ट्स आते रहते हैं और इनको प्रॉफिट रेज करने के लिए इनके पास काफ़ी ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनके अंदर बेसिकली ये गवर्नमेंट को इलेक्ट्रिसिटी बेच रहे होते हैं ताकि ये अपना प्रॉफिट जनरेट कर सकें डिफरेंट फील्ड से। चलिए ठीक है, थैंक यू। यानी किलोवाट मेरे ख्याल फिर कम लोड है, 14 किलोवाट है यहाँ तो, हमारी यूनिवर्सिटी का भी तकरीबन एवरेज जो है ना 700-800 किलोवाट तो होता है, वैसे पीक तो हमारा तकरीबन 1.2 मेगावाट या इस तरह चला जाता है। तो चलें बैर जी, ठीक है, थैंक यू फॉर दिस टाइम, आई थिंक सो एवरी थिंग इज नो एक्सप्लेन्ड एंड लेट्स कंक्लूड दिस अप टू सारा टू फिनिश दिस आर्टिकल दिस वेबिनार। IEEE PES UET TEXLA is highly thankful to Mr. Uzair and Mr. Habib for honoring us with their presence. I would like to thank our attendees for becoming the part of this amazing webinar. Hope you guys learned a lot throughout the webinar. Stay blessed and positive. Take care. Allah Hafiz.